Hello, fifth class. I'm Harpreet from Paramount Public School, your science teacher. Today, we will proceed our next topic of our fourth chapter. And our next topic is, what are bisexual and monosexual flowers? What are bisexual and monosexual flowers? It's your page number 48 on your book, bete. In this topic, we will discuss about the complete and incomplete flower with the examples. Okay, listen carefully, bete. The stamen and pistil. Stamen and pistil are the male and female reproductive parts of a flower. Stamen and pistil. जो stamen है वो male reproductive part है, male part है किसी भी flower का, and जो pistil है वो female part है किसी भी flower का. Okay, both जो ये दोनों पार्ट्स हैं, बोथ पार्ट्स मे और मे नॉट बी प्रेजेंट इन द सेम फ्लावर. दोनों पार्ट्स प्रेजेंट हो भी सकते हैं किसी एक फ्लावर में और प्रेजेंट नहीं भी हो सकते, इनमें से एक भी हो सकता है. बेस्ड ऑन द प्रेजेंस ऑफ दीज रिप्रोडक्टिव पार्ट्स फ्लावर्स कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू टाइप्स. कहते इन दोनों पार्ट्स की बेसिस पे, प्रेजेंस की बेसिस पे फ्लावर्स को टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है. Names as a bisexual and monosexual. Okay, bisexual means बेटे bi means two, जिसमें two parts present हों, ठीक है. और ये जो monosexual है it means unisexual. Mono means one or single, जिसमें एक part present हो, ठीक है. Okay, firstly we will proceed with the bisexual flowers. Bisexual flowers, as I already told you, a flower that has both the male and female reproductive part is present. देखो जिसमें दोनों present हों. A flower that has both the male, जिसमें stamen भी हो and female part भी हो, pistil भी हो, उसको कहते हैं जी bisexual plant, bisexual flower. As they have all the parts of फ्लावर, इनके पास सारे पार्ट्स होते हैं फ्लावर के पास सारे पार्ट्स होते हैं. दे आर ऑल्सो कॉल्ड कम्प्लीट फ्लावर. इसके पास देखो दोनों मेन पार्ट्स हैं, दोनों प्रेजेंट हैं, तो इसको कौन सा कहते हैं फ्लावर? कम्प्लीट फ्लावर. फॉर एग्जाम्पल स्वीट पी, चाइना रोज, टुलिप, सनफ्लावर, रोज आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ कम्प्लीट और बाइसेक्शुअल फ्लावर. दिस इज द वन वी कैन से पिक्चर. With the help of this picture, you can clear the this topic. This is a complete flower. ये जो आपको छोटे छोटे ऊपर टनल जैसे दिख रहा है ना, look at here, ये वाला, ये बेटे इसका टनल है, वी कैन से एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, और ये ऊपर स्टेमिन्स हैं, स्टिग्मास वी कैन से, ठीक है. ये पेटल्स हैं और ये सेपल्स हैं. ओके, नेक्स्ट इज मोनोसेक्सुअल फ्लावर्स. मोनो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, मोनो मीन्स सिंगल और वन. Sexual flower means reproductive part. A flower that has either the male reproductive part, या तो male हो या फिर female reproductive part हो, इसको कहते हैं जी monosexual flowers. Since they lack the one reproductive part, इसमें से एक reproductive part नहीं होता, that's why they are called incomplete flowers. Example कौन सी हैं? Watermelon, mulberry, pumpkin, these are the common examples of monosexual flowers. This is an example you can see here. Okay, next your topic is the main topic of this chapter. How do flowers help plants in reproducing? कहते flowers कैसे plant की help करते हैं reproducing में. First is the pollination. This is the main, we can say the main topic of this chapter. The first is the pollination. Pollination का पहले meaning समझो. देखो pollination is the process in which pollen grains from anther are transferred to the stigma of either the same flower or the another flower. देखो समझ में नहीं आया ना, इसका मीनिंग मैं समझाती हूँ. देखो दिस इज ए पिक्चर ऑफ अ फ्लावर. कहते जब ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, यहाँ से ये जो एंथर है, ये ठीक है वीट जैसा एंथर है, यहाँ से पॉलिन ग्रेन्स यहाँ तक पहुँच जाएँ अपने आप, या तो सेम फ्लावर में पहुंच जाएं या फिर यहाँ से किसी और फ्लावर में पहुंच जाएं. दिस इज कॉल्ड पॉलिनेशन, ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स
ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स, यहाँ से एंथर से किस में पहुँच गए, स्टिग्मा में पहुँच गए, ठीक है, इसको कहते हैं बेटे पॉलिनेशन। या फिर एक ये तो सेम फ्लावर में पहुँच गए, या फिर यहाँ से किसी और फ्लावर के स्टिग्मा में पहुँच जाएँ, दैट इज़ ऑल्सो नोन एज अ पॉलिनेशन, ठीक है, इसको पॉलिनेशन कहते हैं। आगे देखो जी, कहते हैं पॉलिनेशन के लिए, पॉलिनेशन करने के लिए, टू कैरी आउट पॉलिनेशन सम एक्सटर्नल एजेंट्स आर रिक्वायर्ड फॉर ट्रांसफरिंग द पॉलन ग्रेन्स, कुछ एजेंट्स हैं एक्सटर्नल जो कि पॉलन ग्रेन्स को ट्रांसफ़र करते हैं, कौन कौन से हैं, सच एज नेचुरल एजेंट्स हैं, कौन कौन से, या तो बर्ड्स हैं, देखो इंसेक्ट हैं, यहाँ से ये पॉलन ग्रेन्स को उठाएगा और किसी और फ्लावर के ऊपर बैठेगा, वहाँ पे छोड़ देगा। बर्ड्स हैं, यहाँ से इसने पॉलन ग्रेन्स उठाए, किसी और फ्लावर पे बैठेगा तो वहाँ पे छोड़ देगा। विंड है, वाटर है, वाटर में भी बेटे जो पत्ते हैं, जो पॉलन ग्रेन्स हैं, ठीक है, मूव हो जाते हैं वाटर के साथ, देन किसी और प्लांट के पास पहुँचते हैं, पॉलिनेशन होती है। नेक्स्ट इज विंड है, हवा के साथ भी उड़ के जो पॉलन ग्रेन्स हैं किसी और फ्लावर के ऊपर जाके स्टिक हो सकते हैं वीकेंड से, देन पॉलिनेशन हो सकती है, ठीक है। प्रोसेस क्या है पॉलिनेशन का, प्रोसेस ऑफ पॉलिनेशन, देखो प्रोसेस क्या है, सीधी सी बात है, देखो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। व्हेन द एंथर मैच्योर, जब एंथर मैच्योर हो गया, मतलब कि वो उसमें पॉलन ग्रेन्स प्रोड्यूस होने स्टार्ट हो गए, ब्रस्ट ओपन, वो फटेगा और ओपन हो जाएगा, रिलीज द पॉलन ग्रेन्स, उसमें से पॉलन ग्रेन्स निकल आएंगे। द पॉलन ग्रेन्स आर कैरिड टू द स्टिग्मा ऑफ अनदर फ्लावर, किसी और फ्लावर के स्टिग्मा में भी जा सकता है वो, या फिर सेम फ्लावर के स्टिग्मा में भी वो आ सकता है, ठीक है। तो उससे क्या है, व्हेन इंसेक्ट्स सच एज अ बटरफ्लाई बीज कलेक्ट नेक्टर, नेक्टर मीन्स मैंने ऑलरेडी बताया बेटे स्वीट जूस, जो बटरफ्लाइज और बीज जो हैं, ठीक है, सक कर लेती हैं और बाद में उससे क्या बनता है, हनी बनता है। बटरफ्लाई या फिर बेटे बीज जब किसी भी फ्लावर के ऊपर बैठती हैं, द पॉलन ग्रेन्स स्टिक टू देयर बॉडीज, पॉलन ग्रेन उनकी बॉडी के ऊपर पेस्ट हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। जब ये इंसेक्ट दोबारा किसी की नेक्टर कलेक्ट करने के लिए दोबारा किसी की भी किसी भी फ्लावर के ऊपर बैठते हैं, तो ये जो ग्रेन्स है ना, ये जो पॉलन ग्रेन्स है वहाँ पे छोड़ देती हैं, जिससे क्या होता है, पॉलिनेशन अकर्स, पॉलिनेशन अकर, जिससे पॉलिनेशन हो जाती है। पॉलन ग्रेन्स माइट ऑल्सो बी फॉल ऑन द स्टिग्मा ऑफ द सेम फ्लावर इन केस ऑफ द बाइसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है, सेम फ्लावर में भी हो सकता है। नेक्स्ट इज फर्टिलाइजेशन, पॉलिनेशन इज फॉलोड बाय फर्टिलाइजेशन, पॉलिनेशन के बाद फर्टिलाइजेशन होती है। पॉलन ग्रेन्स पास द मेल सेल्स थ्रू द स्टाइल टू द ओव्यूल्स प्रेजेंट इन द ओवरी, ठीक है, मतलब कि ये जो पॉलन ग्रेन्स है मेल सेल्स के थ्रू स्टाइल में जाते हैं और ओव्यूल्स में जाते हैं, प्रेजेंट इन द ओवरी में जो प्रेजेंट है। प्रोसेस इन विच द मेल सेल प्रेजेंट इन द पॉलन ग्रेन फ्यूजेस विद द फीमेल सेल प्रेजेंट इन द ओव्यूल इज कॉल्ड फर्टिलाइजेशन। देखो इस पिक्चर में देखो, इन्होंने कहा है यहाँ से पॉलन ग्रेन्स यहाँ जाते हैं, पहले तो ये स्टाइल में जाएंगे, यहाँ पे जाएंगे स्टिग्मा में गए, स्टाइल में गए, स्टाइल के बाद ओवरी में आए, ओवरी में ओव्यूल्स में गए, जिससे क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होती है और न्यू कोई भी फ्लावर ग्रो करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। आफ्टर फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है, ओव्यूल चेंजेस इनटू सीड्स, जो ओव्यूल्स हैं सीड्स में चेंज हो जाते हैं, एंड ओवरी स्वेल्स अप एंड चेंजेस इनटू फ्रूट, ओवरी जो है फ्रूट में चेंज हो जाती है, जो ओव्यूल्स हैं सीड्स में चेंज हो जाते हैं। समझ आ गया यहाँ तक, ये था प्रोसेस ऑफ पॉलिनेशन। इन टुडेज वीडियो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द बायसेक्सुअल एंड मोनोसेक्सुअल फ्लावर्स एंड ओनली द व्हाट्स द मीनिंग ऑफ पॉलिनेशन एंड द प्रोसेस ऑफ पॉलिनेशन। थैंक यू सो मच बेटे, डू योर वर्क वेल टू गेट वेल एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आई वाज एक्सप्लेन्ड इन दिस टॉपिक एंड थैंक यू सो मच एंड ट्राई टू फाइंड आउट योर बुक वर्क रिलेटेड टू दीज टॉपिक्स विच वी हैव ऑलरेडी डन। थैंक यू सो मच, टेक केयर।